तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी अच्छे होंगे। हम अच्छे नहीं हैं क्योंकि मौसम कभी ठंडा हो रहा कभी गर्म हो रहा, तो मेरी तो हालत डाउन हो चुकी है। जुकाम है, कोल्ड भी है, बुखार भी है, हाथ पैरों में दर्द भी है। और भी मैं ना, मुझे 10-12 सी एक आ रही है, तो एक साथ आ रही है। कल से परसों से ऐसा हो रहा है, और जब मैं कैमरा लेके बैठी तब गोल हो जा रही। पता नहीं क्या लफड़ा हो रहा है। वैसे अभी आई, जैसे कैमरा ऑन किया तब चिपक गई। ऐसा कल में बची है 12। तो ना, जब से मैंने सोचा कि मैं पूरी ब्लॉगिंग करूँगी चीक के साथ, क्योंकि पहले वाले चैनल से ना बहुत सारे कमेंट आए थे, लेकिन सबसे ठीक ही नहीं आ रही, क्योंकि सर्दी तो ऐसा ही हो रही होगी। आज जो था क्या कि मुझे 3 दिन से विक्स नहीं मिल रहा था। सर्दी का सबसे अच्छा उपाय विक्स, तो ये मिल नहीं रहा था। कल मुझे मिल चुका, और जब से मैं सुबह से सोच रही मैं ब्लॉग बनाऊंगी, तो ये हो नहीं पा रहा है क्योंकि चीज़ आ ही नहीं रही। कैमरा लेके जैसे आने की हो रही, फिर आते करी गाने कैमरा जैसे ठीक आने की हो रही है, कैमरा ऑन करी गोल हो जा रही। तो अभी बचा शाम का 4, 3:45 हो रखा है। तो मैंने सुबह से स्टार्ट कर दिया था। सुबह 2 बार आई थी, वो मैंने शूट किया, अभी भी शूट किया। अब देखते कितनी बार आती। ठीक है, बने रही है। तो हेलो दोस्तों, हो चुकी है शाम हो चुकी है। शाम का बच्चा है 7, 7:30 हो चुका है। और अभी तो ऐसा गले में देख ही रहूँगी, जुकाम लगाई हुआ अपना। देख, शक्ल बिल्कुल चेंज हो गई। और यहाँ पे दोनों केले में बेटे देखो, इनका ऐसे लगा रहता है कभी चप्पल उठा जाएगा। और थोड़ा सा छोटा सा मैंने ओरिजिनल स्नेचिंग चैलेंज का थोड़ा सा किया हुआ है। आई होप आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक्चुअली मुझे बहुत उसमें कमेंट आता है इंस्टाग्राम पर, लेकिन मैंने कहा जब हुई है ओरिजिनल तो वो आपको दिखाया जाए। ज़्यादा नहीं हुई, कल ज़्यादा था तो कल कैमरा लेने की हिम्मत नहीं थी। आज जितना भी वो मैंने शूट करके आपको दे दिया है। आई होप आपको वीडियो